क्लास खत्म करके डायरेक्ट बाहर जाकर खाने का मजा ही कुछ और है। तो बस फिर कॉलेज के मेन गेट पे एंट्री करा और निकल गई कुछ बढ़िया खाने। कॉलेज से निकलकर कुछ दूर चलकर मैं पहुंच गई मार्च 15 कैफे। अंदर से कुछ ऐसा दिखता है, एम्बियंस अच्छा लगा मुझे, काफी पीसफुल था। खाना ऑर्डर करके गेम खेलकर टाइम पास करा और ये आ गया गर्मा गर्म मशरूम चीजी व्हाइट सॉस पास्ता विद अनियन रिंग्स। अनियन रिंग्स वर अमेजिंग मैन, काफी क्रंची एंड स्पाइसी। आई गिव दिस 10 on 10। व्हाइट सॉस पास्ता इज माई ऑल टाइम फेवरेट। आई रेट दिस 9 on 10। फिर आया ये फार्म हाउस पिज्जा। अच्छे से गार्निश करने के बाद खाना शुरू किया मैंने एंड आई रेट दिस 7 on 10 क्योंकि ये और बेटर हो सकता था। दैट्स इट, बाय।